नमस्कार मेरे प्यारे मित्रों, आप साइनस संबंधी समस्याएं हैं क्या? आपके नोज में स्वेलिंग है? आपको बलगम आते हैं? बलगम के साथ साथ आपको ब्लड आना, इसका इंडिकेटर है कि आपको बहुत सारी एलर्जियां। उसके लिए मैं लेकर आई हूँ जल, इसे ENT भी, और इसके लिए ये जल बहुत है, और हमने जल को लिया है, हल्का गुनगुना किया है और हमने इसमें साबुन, और इसे आप दिन में 2 से 3 बार करिए। यदि आपको काफी एलर्जी है, जैसे धूल से, मिट्टी से, धुएं से, किसी प्रकार की, किसी को प्लांट से भी एलर्जी है, इसके लिए आप जलनेती को अपनाएं और घर बैठे करें। इसका प्रोसेस होता है कि हम न सांस को हमें लेना है और ना सांस को हमें छोड़ना है। जैसे आप नॉर्मल ब्रीथिंग करते हैं उसी प्रकार आप ब्रीथिंग करें। और बिगिनर है तो थोड़ा आपको लगेगा कि ये चल करना है तो हमारे सर में, जिससे आपको थोड़ा सा डर लगेगा, लेकिन नहीं, थोड़ी देर में आप बिल्कुल रिलैक्स हो जाएंगे। और जब आप सांस को खींचेंगे तभी ये पानी आपके सर पर चढ़ेगा और आपको दर्द नहीं, तो आपको कहीं कोई प्रॉब्लम और कुछ ये जल ही तो है, कोई आपको नुकसान नहीं करेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। राइट नोज में हम इसे फिट करेंगे और लेफ्ट नोज से इसे बाहर निकालेंगे इस प्रकार से। आपके साइनस संबंधी समस्याएं खत्म होती हैं, यहाँ तक कि नोज में स्वेलिंग हुआ है वो भी आपका खत्म हो जाएगा। और इसे कहा जाता है कि सर दर्द में, माइग्रेन में ये बहुत ही लाभकारी है ये जल। जब आप जल नेती को करें तो उसमें बिल्कुल बोलना नहीं, जब आप बोलेंगे तो जल सर पे आपके चढ़ेगा। इसी प्रकार आप जल नेती को करेंगे यहाँ तक कि आपकी जो 5 इंद्रियां हैं, जब आप नोज में जल को डालते हैं तो सारा इससे 5 इंद्रियों भी पड़ता है, इससे 5 इंद्रियां भी आपकी स्वस्थ होती है। इसके बाद हम शशांक पोज में हम कपालभाति शोधन क्रिया को करेंगे। जो हमारे नोज में बलगम है वो कपालभाति शोधन क्रिया से वो बलगम हमारे बाहर आ जाते हैं। सिंपल सा प्रोसेस, घर बैठे आप खुद अपना इलाज कर सकते हैं। योग को अपनाएं, योग से जुड़ें और दूसरों को भी जोड़ें, तभी आप फिट रहेंगे। हमारे बलगम बाहर हो गए। योग में कहा गया है योगस चित्त वृत्ति निरोधा, चित्त के अपने वृत्तियों का निरोध करना ही योग है। इसी प्रकार मैं आपको वीडियो भेजती रहूंगी। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें, और आपका प्यार इसी प्रकार मुझे मिलता रहे, मेरा उत्साह आप लोग बढ़ाते रहे। थैंक यू।